birds, Chandigarh birds park inaugurated by Shrimati Savita Convent, Honorable First Lady of India. Okay. यहाँ पर एक अडल्ट की 50 रुपीज़ टिकट है। अब यहाँ से स्टार्टिंग है इसका गेट। चिड़ियों की आवाज़ आ रही है। अब यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे बर्ड्स। बर्ड्स स्टार्ट हो चुके हैं। ये देखो बच्चों, आगे शायद क्योंकि यहाँ पर क्या है, शीशे लगे हुए हैं, शायद आपको प्रॉपर नज़र ना आए। हाँ? जंगल में आना अगर ऐसे क्या चलना पड़ता है उधर ही है। ये एक्वेटिक सेक्शन है।
योगा कर रही है, एक पैर पे खड़ी है। मैंगो भी भरपूर है यहाँ पर। ये देखो कितना बड़ा बड़ा मैंगो, पर तोड़ना नहीं है। अब आपको दिखाते हैं थोड़े और नज़ारे। देख रही है ना। इधर से ये एंट्री है। चले चलो चलो चलो, एंट्री करो। ऐसे ऊपर से पूरा कवर किया हुआ है। ऐसे एनवायरनमेंट से इन्होंने बर्ड्स रखे हुए हैं। अब आप आवाज़ें सुन सकते हैं बर्ड्स यहाँ पर। ये देखो पैरेट्स। देखो वो खाना खा रहे हैं, देखो खाना खा रहे हैं बर्ड्स। कहाँ खा रहे हैं बताओ? खाना खा रहे हैं ना वो, देखो ये खा रहे हैं खाना। इसको ऊपर उठ के दिखाना। ये देखो बर्ड के हाउसेस होते हैं।